الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلتم مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اس کی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق مالک اور رب العزت ہے. پر اس کے آپ کے میرے آقا ابو جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر فرح اور انت بے شمار درود و سلام صلی اللہ علی محمد. محترم بزرگوں، عزیز نوجوان دوستو، میری پتہ نشین ماں اور بہنوں، میں نے قرآن مجید کی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے. ایک تو جو کل والی آیت تھی اسی آیت کو میں نے آج دہرایا، پھر اس کے بعد والی آیت کی بھی میں نے تلاوت کی. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 پارہ نمبر 1 رکوع نمبر 5، اس کی ابتدائی دو آیتیں آیت نمبر 40 اور 41، ان دو کی میں نے تلاوت کی. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اب تک سورہ بقرہ کے پورے 5 رکوعوں کا لفظی ترجمہ، اس کی تشریح اور اس کی تفسیر سن چکے ہیں، اور الحمدللہ اسی طرح اللہ کی توفیق کے ساتھ ہم نے کل رکوع نمبر 5 کی پہلی آیت نمبر 40 کا اس کا بھی لفظی ترجمہ، اس کی تشریح اور اس کی تفسیر سن چکے ہیں، اور بہت ساری تفصیل پہلی آیت یعنی آیت نمبر 40 میں موجود ہے. اور وقت کی تنگی کی وجہ سے کچھ باتوں کو چھوڑ کر دوسرے دن ٹالا جا رہا ہے تاکہ بات تو پوری ہو جائے اور وقت بھی ہمارا ساتھ دے. آئیے ایک بار پھر سے آیت نمبر 40 کا اعادہ کرتے ہوئے آیت نمبر 41 کی طرف ہم بڑھتے ہیں. کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے آیت نمبر 40 کے اندر سورہ بقرہ نمبر 2 رکوع نمبر 5 کی پہلی آیت، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم فاوفوا بعهدی اوف بعهدکم وایای فارهبون. آیت کی شروعات یا بنی اسرائیل سے ہوتی ہے. اے بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل سے مخاطب ہو کر کہتا ہے. بہت میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ بنی اسرائیل کا لفظ بارہا قرآن مجید میں اللہ نے استعمال کیا، بہت جگہ استعمال کیا، یہاں تک کہ اللہ نے ایک مکمل سورت اسی لفظ پر اللہ نے نازل کی، صرف بنی اسرائیل 17. بنو کے معنی بیٹے ہیں. اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا، اور عبرانی اور ہبرو لینگویج میں اسرائیل کہتے ہیں عبداللہ، جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے. عبداللہ کے معنی اسرائیل ہے، اسرائیل کے معنی عبداللہ ہے. یعقوب علیہ السلام اپنے زمانے میں اسی لقب سے مشہور تھے، اسرائیل لقب سے. ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، ان میں ہی اکثر اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسول بھیجے. اس اعتبار سے وہ اسرائیل کی اولاد یعنی یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہونے کے اعتبار سے انہیں بہت بڑا شرف، بہت بڑی عزت انہیں حاصل تھی بنی اسرائیل کو. بنی اسرائیل میں یہودی اور عیسائی دونوں آتے ہیں، بالخصوص یہودی بنی اسرائیل میں آتے ہیں.
ये दोनों के दोनों अहले किताब हैं, यानी अल्लाह तआला ने इन दोनों कौमों को अपनी तरफ से किताब दी। यहूदियों को अल्लाह ने तौरात दिया और ईसाइयों को अल्लाह ने इंजील दिया। दिया तो अल्लाह तआला ने इनको अपनी तरफ से किताब के तौर पर, मगर इस किताब में हेर फेर करने की वजह से, इनके माने मतालिक को बदलने की वजह से, इसके अहकाम को अपनी मर्जी से माना पहनाने की वजह से, ये जिस लकब के तहत से मुसलमान उससे निकलकर यहूदी लकब में चले गए, इस मुसलमान लकब से निकलकर ईसाई के लकब में चले गए। हालांकि ये थे मुसलमान, मगर अल्लाह की दी गई किताब में अपनी मर्जी से माना और मतलब डालने की वजह से, अहकाम को अपनी मर्जी के मुताबिक बदलने की वजह से, मुसलमान जैसी जबरदस्त लेबल, जबरदस्त इज्तमाइयत से बाहर निकलकर यहूदी और ईसाई बन गए। अपने आप को एक ने कहा कि हम तो मूसवी हैं, मूसा के मानने वाले हैं, और एक ने कहा कि हम तो ईसवी हैं, ईसा के मानने वाले हैं, ईसाई हैं। ये हुआ क्यों? क्योंकि अल्लाह की किताब को जू का तू, अल्लाह के अहकाम को जू का तू मानने के बजाय अपनी मर्जी, अपनी अकल, अपनी समझ के हिसाब से जब मानने लग गए, तो एक अलग ही ग्रोह, अलग ही जमात बन कर रह गई और कट कर रह गई उस इस्लाम से, उस मुसलमान से जिसको अल्लाह पसंद करता। तो ऐसी कौम जिसकी बड़ी तारीफ अल्लाह ताला ने कुरान में की है, बनो इसराइल, उनसे मुखातिब होकर कहता है, ए बनी इसराइल, उन कुरूनी अमती अल्लती, याद करो मेरी उन नियामतों को, अनअमतु अलैकुम, जो मैंने तुम पर की है, वो एहसानात, वो इनामात जो मैंने तुम पर किए हैं, उनको याद करो। तो अल्लाह के इनामात कौन से हैं जो अल्लाह ने बनी इसराइल पर किए थे? तो रुकू नंबर 5 से लेकर रुकू नंबर 16 तक, रुकू नंबर 5 से लेकर रुकू नंबर 16 के इख्तिताम तक लगातार पढ़ते जाइए, अल्लाह तआला बनी इसराइल पर जो इनामात अल्लाह ने किए थे उनका सब का तज़किरा करता है। उसमें ये भी आता है कि अल्लाह ने उनको जब प्यास लगी तो उनके लिए नहरें बहा दी, एक ही पत्थर में से 12 नहरें। यहाँ तक कि जब वो फिरौन के अजाब में मुब्तला हुए तो अल्लाह ने उन्हें वहां से बचा लिया। जब उनके लिए रास्ता नहीं था तो दरिया में से अल्लाह ने, बहर में से अल्लाह ने रास्ता निकाल कर दिया। जब ये भूखे प्यासे थे तो अल्लाह ने आसमान से मन और तलवा के दस्तखान उतारे और कहा कि हम तो इसके खाने से हमें जी भर चुका है, तो अल्लाह ने कहा जाओ अब तुम्हें खेती से भी तुम्हारे लिए हम अनाज उगाते। इतने बेशुमार एहसान अल्लाह ने इन पर किए। अल्लाह कहता उन एहसान को, उन नियामतों को याद करो, इस वजह से मैं तुम्हें याद दिला रहा हूँ, औफू बिअहदी, ताकि तुम मेरे अहद को पूरा करो। मेरा अहद क्या है जो मैंने तुमसे लिया था? मेरा अहद कौन सा है जो मैंने तुमसे लिया था? इस बात को समझने के लिए आइए बढ़ते हैं सूरह अहराफ सूरह नंबर 7 पारा नंबर 9 आयत नंबर 157 की तरफ, जिसका पसे मंजर यह है कि मूसा अलैहिस्सलाम जब वह तूर पर गए, अल्लाह तआला अपनी तरफ से उन्हें तौरात देने वाला था, तौरात की तख्तियां मिलने वाली थी, मूसा अलैहिस्सलाम जब गए तो इधर बनी इसराइल पर करोड़ों इनामत अल्लाह ताला के होने के बावजूद एक अल्लाह की प्रस्तीज की बजाय गोताला प्रस्तीज, गाय की पूजा में लग गई। मूसा अलैहिस्सलाम जब आए तो अपने भाई पर नाराज हुए और कहा कि मेरे जाने के बाद तुम्हारी ताबेदारी में रहते हुए भी ये लोग शीत में मुब्तला हो गई। भाई पर गुस्से में आ गए, भाई ने कहा कि भाई मुझ पर अपना गुस्सा मत उतारो, मैंने पूरी कोशिश की, मगर ये कौम जाहिर है, जाहिर कौम की वजह से मुझे इनके सामने रुकवा ना करो। फिर अल्लाह का हुक्म आया कि ए मूसा, तुम्हारे पास के कुछ सरदारों को, कुछ अशराफ को लेकर मेरे पास आओ। तो मूसा अलैहिस्सलाम कुछ अशराफ को, कुछ सरदारों को, कुछ बड़े लोगों को मूसा अलैहिस्सलाम लेकर कोई दूर की तरफ जा ही रहे थे कि अचानक बीच में एक बार जलजला आता है। ये अंबिया की बड़ी ही प्यारी सिफत है कि जब भी कोई कुदरती आफत के आते हुए देखते हैं ये फौरन डर जाते हैं और अल्लाह के आगे सिज़दा रो जाते हैं, अल्लाह के आगे रोते हैं कि ये अंबिया की सिफत है। इसलिए अल्लाह ताला
अंबिया के तालु से लफ्ज इस्तेमाल करता है, जो कोशिश कर रहे कि हर बंदा वैसा बने, अब्दुल मुनी अंबिया के तालु कल्याण का, ये पलटने वाले बंदे होते हैं, बार बार अल्लाह की तरफ पलटने वाले थे। यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सिफत है कि अगर सिर्फ आंधी और तूफान चलना शुरू करता था आसमान नमाज के लिए खड़े हो जाते, अगर सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण नजर आने पर समझते कि अल्लाह की तरफ से अजाब हम पर ना आए और फौरन नमाज में लग जाते। अंबिया में सबसे ज्यादा तकवा, सबसे ज्यादा डर अल्लाह ताला का होता है। मूसा अलैहिस्सलाम भी जब गर्दन को मूसा अलैहिस्सलाम देखा तो अल्लाह कहकर दुआ करने लगे कि पूरे जू का तू इस वाक्य का जिसका मैं जिक्र करने जा रहा हूँ उससे पहले इसका पूरा जिक्र है कि मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह अगर तो हलाक करना होता तो इससे पहले ही हमें हलाक कर देता, मुझे भी और इनको भी, क्योंकि ये तो गौशाला परस्ती में गाय की पूजा में लग गए थे। अल्लाह अगर तुझे हलाक करना ही था तो इससे पहले मेरे साथ इन्हें हलाक कर देता। अल्लाह तुम चंद बेवकूफों की वजह से हमें हलाक न कर। मूसा अलैहिस्सलाम का ये दुआ करना था कि अल्लाह ने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने जो दुआ की उसके अल्फाज कुछ इस तरह है कि قال ربي لو شئت اهلكت من قبل واياي اللہ اگر تو چاہتا تو ان کے ساتھ مجھے بھی ہلاک کر سکتا تھا وتهلكنا بما فعل السفهاء منا اللہ کیا تو ہمیں ہلاک کرنا چاہتا ہے ہم میں سے بعض بیوقوفوں کی وجہ سے ان ہے الا فتنتك اللہ یہ تو تیری بہت سارے امتحانات میں سے ایک امتحان ہے اگر یہ زلزلہ ہو رہا ہے تو تو اس سے آزمانا چاہتا ہے ہمیں ذل بها من تشاء اور ایسی آزمائش سے تو بہت سارے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے وَسَهْدِي مَنْ تَشَاءُ اور ایسی آزمائش سے تو بہت سارے لوگوں کا ہدایت بھی دیتا ہے انت ولینا اللہ تو ہی ہمارا ولی ہے تو ہی ہمارا کارساز ہے فاغفر لنا اللہ ہمیں بخش دے وارحمنا اللہ ہم پر رحم فرما وانت خیر الغافرین بے شک تو ہی سب سے بہتر مغفرت کرنے والا ہے واکتبنا فی ہذہ الدنیا حسنا اللہ ہمیں اس دنیا میں ہمارے لیے بھلائی لکھ دے اور پھر آخرت کی اور آخرت سے ہمارے لیے بھلائی لکھ دے انا ہدنا الیک اللہ ہمیں تیری طرف کا راستہ بتلا موسیٰ علیہ السلام دعا کر رہے ہیں جب وہ زلزلہ آتا ہے اللہ نے اس کے بعد جو کہا کہتا ہے قال اللہ تعالیٰ کہتا ہے عذابی اصیب بہ من اشاء اللہ کہتا ہے میرا عذاب صرف اسی پر آتا ہے جس پر میں چاہتا ہوں عذاب کے لیے تخصیص ہے جس پر میں چاہتا ہوں میرا عذاب نازل کرتا ہوں اور رحمتی اور جو میری رحمت ہے وسعت کل شیء ہر چیز پر حاوی ہے رحمت کے لیے میں کسی کو روکتا نہیں ہوں احسان کرنے کے لیے میں کسی پر پابندی نہیں کرتا ہوں ہر ریت کو کھلاتا ہوں ہر ریت کو پلاتا ہوں ہر ریت کو سلاتا ہوں نیند کیسی نعمت ہر ایک کو ملتی ہے کافر ہو یا مومن ہر ریت کو ملتی ہے نیند بہت بڑی نعمت ہے سب سے سکون والی چیز اللہ کہتا ہے وسعت وہ رحمت وسیع کل شیء میری رحمت ہر ایک پر وسیع ہر ایک پر چاہیے ہوئی ہے فاکتبھا اور میری رحمت میں کس کے لیے لکھتا ہوں میری رحمت میں کس کے لیے لکھتا ہوں فاکتبھا للذین یتقون ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں جو متقی ہیں ویؤتون الزکات اور جو زکات دیتے ہیں والذین هم بآیاتنا یؤمنون اور وہ لوگ ہیں جو میری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے ان کے کچھ اشراف پر اللہ نے زلزلہ بھیجا موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے اللہ سے دعا کی اللہ نے کہا ہاں ہاں ٹھیک ہے میرا عذاب چن چن کے لوگوں پر آتا ہے رحمت تو خاص ہے ہاں خاص کر ان لوگوں پر میری رحمت ہوتی ہے جو مجھ پر ایمان لاتے ہیں میرے آیتوں پر ایمان لاتے ہیں مجھ سے ڈرتے ہیں اور کیسے لوگ ہیں جن پر میری رحمت نازل ہوتی ہے میری رحمت کی آغوش میں وہ لوگ آتے ہیں وہ کیسے لوگ ہیں والذین یتبعون الرسول النبی الامی اب بات سمجھ میں آئی سورہ اعراف سورہ نمبر 7 پارہ نمبر 9 آیت نمبر 157 یہ لوگ جن پر میری رحمت نازل ہوتی ہے دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ یہودیوں کا تذکرہ بنو اسرائیل کا تذکرہ اب اللہ کہہ رہا ہے کیا ہے بنو اسرائیل سن لو میری رحمت ان پر نازل ہوتی ہے الذین یتبعون الرسول النبی الامی جو میرے رسول نبی امی کی اتباع کرتے ہیں ان پر میری رحمت نازل ہوتی ہے اس آیت سے معلوم ہوا کہ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی رکوع نمبر 5 کی آیت نمبر 40 کے مطابق اور سورہ اعراف سورہ نمبر 7 پارہ نمبر 9 کے حساب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ان پر ایمان لانا
हर कस व नाकस के लिए जरूरी है। आप सलम पर ईमान लाए बगैर, उनकी इत्तेबा किए बगैर कसम खुदा की न कोई शख्स दुनिया में कामयाब हो सकता है न आखिरत में। दुनिया में बस जाहिर कामयाब नजर आए, आखिरत में जरूर वो जहन्नम में रान दरगाह करके फेंक दिया जाए। इन दो आयतों से मालूम हुआ कि नबी के सल्लम की इताअत और उनके फरमा बरदारी, उन पर ईमान लाना हर एक के लिए जरूरी है। इससे वहदत अदियान का अकीदा बिल्कुल जड़ से कट जाता है। सर्वधर्म सम्मान का अकीदा, सारे धर्म बराबर का अकीदा पूरी तरह जड़ से कट जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना, उनकी ताबेदारी करना, उनके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना, ये हर एक के लिए जरूरी है। यहूदी है, हाँ चलो अल्लाह को मान रहा है, शिर्क नहीं कर रहा है, जन्नत में जाएगा। बाद लोग ऐसे भी हैं तो कहते हैं अल्लाह की किताब को मान रहा है, शिर्क नहीं करता है, तौहीद पर है, उनके हिसाब से नमाजें पढ़ रहा है, बस जन्नत में जाएगा। कसम खुदा की जन्नत में नहीं जाएगा जब तक आप सलम की इत्तेबा न कर ले, आप सलम को न मान ले, वो जन्नत में जाए। आजकल लोग कहते हैं अरे साहब हर रास्ता टेढ़ी गली जाता है, बस सबका मालिक एक है, ऐसे भी अल्फाज सुने होंगे आपने, साईं बाबा के अल्फाज, बहुत सारे अल्लाह माफ करो। मुसलमान भी इसी से मुतासर है, यहाँ तक कि मुसलमानों के घरों में भी हम देखे अल्लाह माफ करे साईं बाबा का फोटो है जो कहता सबका मालिक है, कि चाहे तुम हिंदू हो, चाहे तुम मुसलमान हो, चाहे तुम यहूदी हो, चाहे तुम ईसाई हो, चाहे तुम किसी भी धर्म के हो, अगर एक अल्लाह को मानते हो तो बस काफी हो गया। ये बड़ा ही घिनौना अकीदा है, इससे कभी न आप जन्नत हासिल कर सकते हैं और न कभी जहन्नम से बच सकते हैं। नबी के सल्लम की इताअत, उनके फरमा बरदारी अशद जरूरी है, इसके बगैर कोई चारेकार नहीं। अल्लज़ीन यत्तबिऊन अर्रसूल अन्नबियल उम्मी, ये वो लोग हैं जो मेरे नबी उम्मी, उम्मी के माने अनपढ़, जो पढ़े लिखे नहीं है उन पर ईमान लाते। इस बात की दलालत है, इस बात की शहादत है कि जो अनपढ़ है वो इतनी प्यारी प्यारी, इतनी जामिया, इतनी जबरदस्त, इतने जवामी उल कलीम बातें कैसे बयान कर सकता है एक अनपढ़ होकर। ये दलील थी कि ये नबी है, ऐसे नबी की इत्तेबा करते हैं। अल्लज़ीन यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौरात, ये वो नबी हैं जिनके ताल्लुक से अल्लज़ी यजिदूनहु, ये लोग यानी अहले किताब पाते हैं लिखा हुआ अपने पास, इंदहुम फित्तौरात तौरात के अंदर, वल इंजील और इंजील के अंदर। यहूदियों की किताबों में भी नबी सल्लम का तस्करा मिलता है और ईसाइयों की किताबों में भी आप सलम का तस्करा मिलता है। ये ऐसे नबी की इत्तेबा करने के लिए अल्लाह ताला उबार रहा है जिनका तस्करा पहले ही से ऑलरेडी इनकी किताबों में मिल रहा है, जिनकी जिनका तस्करा पहले से इनकी किताबों में मिल रहा है, उनकी अगर इत्तेबा लोग करते हैं मेरी रहमत ऐसे लोगों पर जरूर बरसेगी। इससे मालूम हुआ कि नबी सल्लम का तज़किरा यहूदी किताबों में, ईसाई किताबों में बेशुमार जगह पर मिलता है। अगर कोई चाहता है कि आप सल्लम का तज़किरा दूसरे किताबों पर, दूसरे मज़ाहिब में कहाँ है और कैसे है, तो मेरी नज़र से किताब हो गुजरी है जो हिंदी में है, नराशन और अंतिम ऋषि। नराशन और अंतिम ऋषि आखिरी पैगंबर नाम की एक किताब है, एक ब्राह्मण ने ही इस किताब को लिखा है। उसके अंदर अलग अलग अध्ययन, अलग अलग दिनों, अलग अलग मजाहिब की धार्मिक किताब है, होली स्क्रिप्चर से हवाले दिए, उसके अंदर बाइबल के भी हवाले हैं, उसके अंदर क्या कहते हैं तौरात के भी हवाले हैं, उसे बुद्धिस्ट किताबों के हवाले हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्वेद, इनके भी हवाले हैं, और आप सल्लम के नाम के साथ कहाँ का है पूरे हवाले के साथ है। अगर कुछ देखना चाहता है तो उस किताब का मुताला करें, तो आप सल्लम के नाम के साथ मोहम्मद महामद ऐसे नाम के साथ आपको इनमें तस्करा मिल जाएगा। तो अल्लाह ताला यहाँ जो बात कर रहे हैं अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम, कि ये ऐसे नबी उम्मी की इत्तेबा करते हैं जिनका तज़किरा ये अपनी किताबों में लिखा हुआ पाते हैं, और किताब तौरात और इंजील, तौरात और इंजील में। ये नबी करते क्या है, ये अमूरहुम बिल मारूफ, ये नेकी का हुक्म देते हैं, वो यनहाहुम अनिल मुनकर और बुराई से रोकते हैं। यही सिफात मूसा अलैहि सलाम में, यही सिफात ईसा अलैहि सलाम में भी पाई जाती थी। अल्लाह ताला का ऐसा है, हाय यहूदियों, हाय बनू इसराइल, तुम जिन्हें नबी मानते थे उनके अंदर यही सिफात थी, वही सिफात के हामिल ये भी है, ये भी अंबिया की फहरिस्त में से है, उनको मान रहे हो और इनको छोड़ रहे हो।
उनको उन पर तो ईमान रखते हो और इनका इनकार करते हैं, इनके साथ कुफ्र करते हो, ये तुम्हारा इंसाफ नहीं है। इतना ही नहीं, ये नबी क्या करते हैं, और वह यूहिल्लु लहुमुत तय्यिबात, ये तुम्हारे लिए हलाल करते हैं पाकीज़ा चीजों को। और यहूदियों को मालूम था कि बहुत सारी चीजें हलाल थी मगर फिर भी वो शरीयत के एतबार से खा नहीं सकते थे, बहुत सारी चीजें सही थी फिर भी वो शरीयत के एतबार से इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। जैसा यहूदियों के इससे पहले की शरीयत में, मुस्लिम शरीयत में ये था कि अगर किसी शख्स के किसी कपड़े पर कोई गलाजत लग जाती तो उनके शरीयत के एतबार से कैसी से उतना कपड़ा काट कर फेंक देना पड़ता था, धोने से काम नहीं चलता था। ये दीन मोहम्मदी में ऐसा है कि अगर कोई गलाजत लग जाए तो उसके बाद धो लिया जाए, काम चल जाएगा, पूरा कपड़ा बदलने की जरूरत नहीं है, पूरे कपड़े को वॉशिंग मशीन डालो उसके धोने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप उसको उस जगह पर धो लो आपका कपड़ा पाक हो जाता है। ये दीन मोहम्मदी में आसानी है, उनके अंदर बहुत सारी मुश्किलें थी। वह यूहिल्लु लहुमुत तय्यिबात, जो तुम्हें हलाल करता है तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीजों को, वह यूहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, तुम्हारे लिए हराम करता है गंदी और पाकीज़ा चीजों को। इतना ही नहीं, एक और एहसान भी करता है ये नबी, वयदअनहुम युस्राहुम, और ये उतारता है उन बोझों को जो ये लोग लादे हुए हैं। वयदअनहुम युस्राहुम, इनके ऊपर जो बोझ है रस्म और रिवाज के, उन्हें भी ये उतारता है। देखिए इशारा अल्लाह तबारक का यहूदी और ईसाई की तरफ, बनो ईसाई की तरफ है कि उन्होंने अपनी तरफ से अपने दिन में बहुत सारे रस्म रिवाजों को ओढ़ कर अपने दिन को मुश्किल कर दिया था। अल्लाह कहता है मेरे नबी पर ईमान ले आओ, तुम्हारे लिए मेरा दिन आसान हो जाएगा। उसी बेअहदिकुम, मैं मेरा वादा पूरा करूंगा तुम्हारे लिए, मेरा दिन मैं आसान कर दूंगा, तुम्हारे ऊपर से ढकोसले वाले रस्म रिवाज में उतार दूंगा, तुम्हारा दुनिया में भी चलना आसान होगा, इंशाल्लाह आखिरत की राह भी तुम्हारे लिए आसान होगी। ये वो नबी है जो तुम्हारे ऊपर के बोझ को उतार देते हैं। यहाँ पर गौर करने का मुकाम है कि जब अल्लाह तआला ईसाई और यहूदियों को ये बात कहता है कि तुमने जो तुम्हारी मर्जी से रस्म रिवाज और बेकार की बिदातों को ईजाद करके तुमने दीन को मुश्किल बना दिया है, मेरे नबी पर ईमान लाओ तो तुम्हारा दीन आसान होगा, तुम्हारा दिन आसान होगा, तो बदर्जी उला अल्लाह की यह नसीहत मुसलमानों से है, क्या मुसलमानों बेकार के रस्म रिवाज तुम पहली बात पैदा ही मत करो, बेकार के बिदाते दीन में दीन के नाम पर ऐजाद ही मत करो, अगर कर लिए है तो उन्हें जल्द से जल्द छोड़ दो। दीन हनी बड़ा आसान है, इन्हें ऐजाद करके अपनी तरफ से शादी और बीमारी और मौत के रस्म रिवाज मुसलमानों के पास इतने हैं कि ये दोनों आज आजाद बन चुके हैं, मुसलमान होते हुए भी ये दोनों चीजें इनके लिए आजाद बन चुकी है। ये दीन हनीफ के मानने वाले कैसे हो सकते हैं, ये दीन मोहम्मदिया के मानने वाले कैसे हो सकते हैं, जिन्होंने दीन के नाम पर अपनी तरफ से बहुत सारी बिदअतें बहुत सारी चीजें ईजाद करती है रस्म रिवाज और कहते हैं कि हम मुसलमान हैं। अल्लाह कहता है मैं तो यहूदियों और ईसाइयों को नसीहत करता हूँ, बदर्जे उला तो मैं तुमसे तवक्का रखता हूँ कि तुम इन चीजों में पढ़ो ही नहीं। फिर आगे अल्लाह कहता है इतना ही नहीं कि मेरा नबी सिर्फ बोझ को उठाता है, वल अगलाती कानत अलैहिम, मेरा नबी उन पहने हुए तौक को भी उतार देता है जो लोगों ने पहने, ये वो तौक है, ये वो रस्म रिवाज है जो जबरदस्ती दूल्हे की शादी हो रही है, दादी बोलती नहीं जाफर मियाँ की तावीज पहनना पड़ेगा जिसमें पांच पैसे होंगे वरना दूल्हे की नजर लग जाती, जबरदस्ती जरूरी है उसके लिए पहनना, नहीं पहना तो बस दूल्हे मियाँ हल्दी लगा लिए बस घर के बाहर जा नहीं सकते, गए कि जिन लपेट लेता बोले उसको जाने नहीं दिया जाता। ऐसे रस्म रिवाज के जिनकी वजह से दूल्हा न साथ ले सकता है न साथ छोड़ सकता है, जो बोले उठ तो उठना, जो बोले बैठ तो बैठना, हाथ में कथार भी इसलिए नहीं जाती है कि पता नहीं किस पे हमला होने वाला है या किसी और पे हमला करने वाला है। इसके अलावा बहुत सारे रस्म रिवाज मुसलमानों ने ईजाद कर लिए, ये क्या ये सब तौक है। तौक किसको कहते हैं, जो गले में किसी कैदी के लिए बांधा जाता है, किसी कैदी के लिए जिसकी वजह से न वो हिल सकता है न दुल सकता है। ये ऐसे रस्म रिवाज दीन के तौर पर जहाँ यहूदी और ईसाइयों ने अपने दिन में ईजाद किए, मुसलमानों ने ईजाद किया, अल्लाह कहता है मेरा नबी उन्हीं के तौकों को दूर कर सकता है, तो मुसलमानों तुम तो उन्हीं के मानने वाले हो, तुम क्यों अपनी तरफ से तौक पहन रहे हो, अपनी तरफ से रस्म रिवाजों को अपने आप पर लाद ले रहे हो। फल्लजी आमनु बिही वो अजरूहू व नसरूहू, और ये वो लोग हैं जो ईमान लाते हैं
आप सल्लम पर कुरान मजीद पर वो अज़रूह और मदद भी करते हैं और तकवीत भी पहुंचाते हैं, वह तबउन नूर और ये इत्तेबा करते हैं उस नूर की, अल्लाह उन्जिल मा जो मेरे नबी के साथ नाज़िल किया गया है। आयत में अल्लाह ताला एक नूर की तरफ इशारा कर रहा है जो आप सल्लम के साथ नाज़िल हुआ है, न कि आप सल्लम के अंदर। अल्लाह उन्जिल मा जो उनके साथ नाजिल हुआ है, इशारा कुरान मजीद की तरफ है। जहाँ कहीं भी अल्लाह ने कुरान में कहा कि मैंने एक नूर नाजिल किया है, वो उसका इशारा कुरान मजीद की तरफ है, न कि बराए रात आप सल्लम की तरफ। लोग कहते हैं कि एक नूर आप सल्लम के साथ ही नाजिल हुआ, इसलिए आप सल्लम खुद नूर है, बहुत दूर की गुमराही में जा रहा है कुरान मजीद को छोड़कर। नए नए अकली जब अकायद इंसान जब भर लेता है तो कोई दलील नहीं मिलती है तो पशमान और शर्मिंदा हो जाता। तो अल्लाह ताला कहता है कि वो ईमान वाले हैं जो ईमान रखते हैं मेरे नबी पर और उस नूर पर जो मेरे नबी के साथ में नाजिल किया गया है। उलाएकुमुल मुफ्लिहून, यही लोग पूरी तरह कामयाब होने वाले हैं। नीज मेरे रसूल नबी उम्मी की जो इत्तेबा करते हैं यही लोग असल में कामयाब होने वाले हैं। यहाँ पर कामयाबी जन्नत की तरफ इशारा, इससे इस बात से फिर वजाहत हो गई कि नबी सल्लम को माने बगैर कोई चारेकार नहीं, नबी सल्लम पर इत्ते क्या नबी सल्लम पर ईमान लाए बगैर, नबी सल्लम की इत्तेबा किए बगैर कोई चारेकार नहीं। हर जमाने में कयामत तक अल्लाह ताला की इताअत और आप सल्लम की फरमानबरदारी ये लाजिम चीज है, ये लाजिम चीज है। जिस तरह आज अल्लाह ताला को मानने के लिए हमें लाजिम है कि कुरान मजीद का मुताला करें, कुरान मजीद को पढ़े, इसको समझे, तब जाके अल्लाह का मानना है। वैसे ही कयामत तक अल्लाह ताला ने आप सल्लम के बदले, अल्लाह ताला के बदले कुरान को अल्लाह ने रखा, वैसे आप सल्लम के बदले अल्लाह ताला ने कयामत तक अहादीस किताबों को महफूज कर दिया, आप सल्लम की जिंदगी को महफूज कर दिया अहादीस की किताबों के अंदर। इनका पढ़ना, इनकी इत्तेबा करना, इन पर अमल करना हर एक मुसलमान की लाजिम है, वरना कहे नहीं। अल्लाह ने तो कहा कि नबी उम्मी की इत्तेबा करो, मेरे सामने कोई नबी उम्मी है ही नहीं। चलो मैं तो सिर्फ ईमान ला लेता हूँ और मेरी मस्जिद से नमाज पढ़ लेता हूँ, फजर की चार रकात फर्ज पढ़ लेता हूँ, मगरिब में भी चार रकात फर्ज पढ़ लेता हूँ। जब हर तरफ चार चार है तो मगरिब में तीन और फजर में दो क्यों? अपनी मस्जिद का नमाज पढ़ता है, कसम खुदा की उसकी नमाज नहीं है, क्योंकि नमाज का तो तस्करा कुरान मस्जिद में बिल्कुल मौजूद ही नहीं, वो तो अहादीस में साफ की सीरत में मिलता है। इससे मालूम हुआ कि नबी सल्लम पर ईमान लाना ही अशद जरूरी है, इसके बगैर चारेकार नहीं। वहदत अदियान और सर्व धर्म समान का अकीदा पूरी तरह जड़ से इन आयतों से बिल्कुल ही कट जाता है। तो अल्लाह कहता है कि पैया फरहबून, तुम मुझसे डरते रहो, मैं भी अपना वादा पूरा करूंगा। आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला कहता है वो आमिनू बिमा अंजलत मुसद्दिक लिमा मअकुम, और ए यहूदियों, सूरह बकरा 100 नंबर 2 आगे फिर मैं पढ़ रहा हूँ, और ईमान ले आओ बिमा अंजलतु उस चीज पर जिसको मैंने नाजिल किया है, मुसद्दिक जो तस्दीक करती है, सच्चा बताती है, इमाम अकुम है बनु इसराइल तुम्हारे साथ जो चीजें हैं उनकी तस्दीक करने वाली किताब है, तुम्हारे पास जो किताब है उनको सच्चा बतलाने वाली किताब है। यानी उस वक्त पूरे सऊदी अरब में सिर्फ और सिर्फ कुरान मस्जिद ही एक वाहिद किताब थी जो तौरात और इंजील को सच्चा बतलाने वाली थी। तो अल्लाह कहता है देखो मैंने ऐसी किताब नाजिल की जो तौरात और इंजील को सच्चा बतलाने वाली है, तुम्हारी किताब को जो किताब सच्चा बतला रही है, क्या तुम पर ईमान नहीं लाते? तुम अगर उस पर ईमान नहीं लाते हो तो सबसे पहले तो काफिर तुम ही हुए, क्योंकि ईमान को तुम जानते हो, अल्लाह की तरफ से नाजिल करता किताबों को तुम जानते हो। अगर तुमने ही इनकार कर दिया तो कहे तुम ही सबसे पहले काफिर न बन जाओ। वही बात अल्लाह ताला आगे कहता है वला तकुन अव्वल काफिरिन भी, ऐसा ना हो कि तुम ही सबसे पहले काफिर बन जाओ, क्योंकि तुम्हें तो मालूम है, तुम्हारे पास तो इल्म है। इल्म होते हुए हक बात का इनकार करना ये सबसे बड़ी बात, क्या सबसे बड़ी जहालत है, सबसे बड़ा कुफ्र है। वला तकून अव्वल काफिरिन भी वला तश्तरु भी आयाती समरन कलीला, और मेरी आयतों के बदले थोड़ी सी कीमत मत लिया करो। वो ये फतकून और मुझसे डरो। और ये यहूदी के उलमा क्या क्या करते थे, इनके रोहबान क्या क्या करते थे, इनके क्रिस्टिज्म क्या क्या करते थे, अल्लाह के अहकाम के बदले थोड़ी सी कीमत ले लेते थे, अल्लाह की आयतों के बदले थोड़ी सी कीमत लेकर उसका माना और मतलब ही बदल डालते थे।
अगर जानी को अगर रजम करना होता, अगर वो बहुत बड़ा अशराफ और अशरफ होता, बड़ा ही मौजूद होता, तो कहते नहीं अल्लाह किताब में ये हुक्म नहीं है, अगर किसी ने जिना किया भी है तो उसका मुंह काला किया जाए, गधे पर बिठाया जाए और पूरे गांव का बस एक चक्कर लगा दिया जाए, इतना काफी है, चलो निकालो पैसा और हमारी कुर्सी के नीचे से हमें दे दो। मतलब ये था कि इस तरह रिश्वत खोरिया करके अल्लाह की आयतों को बेचा करते थे। इस आयत से मालूम हुआ कि आज भी और कयामत तक भी जो भी इब्तिलाल हक करेगा, इस्बात बातिल करेगा और कतमान इल्म करेगा, यानी कि इब्तिलाल हक हक है फिर भी उसको झूठा बतला रहा है। अरे नहीं साहब ऐसा नहीं मसला हो, अरे तुम्हारे पास अलग है हमारे पास अलग है, हक क्या है ये कोई नहीं जानता। इब्तिलाल हक कहते हक बात को छुपाना, ये भी कबीरा गुना है। अल्लाह ताला ने यहूदियों पर इसी वजह से बहुत सारे अजाबात अल्लाह ने नाज़िल किए, जानते बूझते हक बात को छुपा देते, और इस बात बातिल यानी बातिल है गलत है मालूम है फिर भी साबित करना, नहीं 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 बिल्कुल ऐसा ही है हमारे पास तो ऐसा ही है, भले ही उनके पास ऐसा ना मालूम है कि ये गलत है। यहाँ तक कि मेरे साथ एक वाक्य भी ऐसा हुआ कि एक साहबा एक मसला पूछा मुझसे, मैंने कहा कि भाई हाँ इस मसले में तो फला मसला ऐसा ही है। उन्होंने कहा ठीक है मैं जाकर उनसे पूछता हूँ जिन्होंने मुझसे ये मसला बयान किया। तो उन साहब ने मसले के इवज में एक दलील के तौर पर एक हदीस दे दी, एक मिसाल के तौर पर बात याद देने को बयान कर रहा हूँ, दलील के तौर पर एक हदीस दे दी। जैसे उन्होंने हदीस बदला तो मैंने कहा भाई उनके मसले के लिए जो दलील आ रही है हदीस ये ज़ईफ है और इससे कोई दलील नहीं पकड़ी जा सकती, आप सभी के नाम पर ही झूठ बोला गया है, मौजू हदीस है। यहाँ तक कि मैंने उसकी सनद उसके रावी और उसका जो इल्म था उसके हिसाब से मैंने अरबी में लिख कर दे दिया। जैसे ही वो मौलाना मुफ्ती के पास पहुंचे उन्होंने देखा और कहा मुस्कुराया और कहा अरे मियाँ मुझे मालूम नहीं था कि आप इतना अंदर जाएंगे। बड़ी ही हैरत अंगेज बात है, अगर आपको भी मालूम था कि उस हदीस से इस्तदलाल नहीं कर सकते, उस हदीस से दलील नहीं पकड़ सकते, उस हदीस से मसला अखद नहीं कर सकते, तो आपको हक नहीं था कि वो मसला बयान करे, बयान कर दिया था तो दलील नहीं देना चाहिए था। इसको कहते हैं इब्तिलाल हक, हक को छुपाना और इस बात बातिल बातिल को साबित करना, और कतमान इल्म इल्म का रखते हुए भी उसका छुपाना, ये सारी सिफात यहूदियों में पाई जाती थी, बने इसराइल में पाई जाती थी। अल्लाह ने कहा अरे मुसलमानों तुम में ये चीज नहीं आनी चाहिए, अगर आ गई तो तुमने भी उनकी रविश इख्तियार की, जो सजा मैंने उन्हें दी है वही सजा मैं तुम्हें दूंगा। आज यहूदी पूरी दुनिया में जलील होते हैं, मुसलमान भी आज जलील हो रहे हैं जगह जगह, क्यों ही वजूहत से कि अल्लाह ने जिस चीज से मना किया नसीहत यहूदियों को करते हुए मुसलमान भी वही हरकतें कर रहा है, वही हरकत सकनात पर काबिज है, तो अल्लाह तआला भी इन्हें जिल्लत दे रहा है। अल्लाह कहता है नहीं मेरी आयतों के बदले थोड़ी सी कीमत मत लो, वही आए फत्तकून और मुझी से डरते रहो, ऊपर कहा वही आए फरहबून मुझसे रहबत लो मुझसे डरो, यहाँ पे वही आए फत्तकून मेरा तकवा इख्तियार करो मुझी से डरो। ये है अंदाज कुरानी मजीद का, जहाँ अल्लाह तआला नसीहत करता है वहीं पर डराता भी है। इस आयत से एक बड़ा ही प्यारा उसूल मालूम हुआ कि कभी भी दीन की कोई बात की जाए सिर्फ मीठी मीठी बात न की जाए, ये दीन का उसूल ही नहीं है कि सिर्फ मीठा मीठा कहा जाए और दूसरी चीजें छुपा दी जाए, अगर नहीं जान तो बुरा लगेगा, नहीं बुरा लगने का सवाल ही नहीं है, ये हक है। आप किसी पर दारोगा बनाकर नहीं भेजे गए, आप किसी पर मुसल्लत करके नहीं बिल्कुल भेजे नहीं गए, आपका काम है हक बात का बयान करना जितनी हिकमत के साथ हो जितनी नरमी के साथ हो। अगर कोई शख्स शराबी है उसको जरूर बोला जाएगा भाई तू शराबी, नहीं शराबी को शराबी मत को बुरा लगता है, यकीन लगता ही है भाई बुरा लगेगा तो एक ना एक दिन छोड़ेगा, नहीं सिर्फ अच्छी अच्छी बातें करो, अच्छी अच्छी बातें करो लोग अच्छे अच्छे आते, नहीं सिर्फ अच्छे अच्छे आएंगे फिर बुराइयां जैसी की वैसी रहेंगी। ये कुरान की ये आयत इस बात पर दलालत करती है कि अल्लाह ने बनू इसराइल को कहा कि देखो मेरी जो नियामत है उनको याद करो, खुश हो गए और कहा कि चलो अपने नबी की इत्तेबा करो, फरहबून आप देखो मुझसे डरो वरना मेरा आधा बड़ा सख्त है। जब अल्लाह ने कहा कि देखो उस किताब की इत्तेबा करो जो तुम्हारी किताबों की तस्दीक करती है, और अल्लाह ने कहा काफिर भी मत बनो, सबसे पहले काफिर तुम ही मत होना, फिर आगे अल्लाह ने कहा फत्तकून मुझसे डरो वरना मेरा आधा बड़ा सख्त है। इन आयतों से बड़ा प्यारा उसूल मालूम हुआ कि दावत के अंदाज में दावत की लेन में जहाँ हक बात बयान करने की जरूरत हो हिकमत और नरमी जरूरी है, साथ ही साथ हक का हक जो का तू बयान किया जाए, बुराई को न छुपाया जाए, माशरे की बुराई को न छुपाया जाए, जितनी छुपेगी ये उतनी ही अपनी जड़ें मजबूत करेगी।
अल्लाह ताला दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला कुरान मजीद से खूब खूब नसीहत हासिल करने, इसको अपने दिल और अपने जिस्म अपनी जिंदगी में लाने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाकु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।